अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एएच मोबाइल एंड रेफ्रिजरेशन में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि क्यूब मोबाइल i5i 2019 मॉडल है। तो इसका जो डेड हो जाना हो गया था, ये कस्टमर से यहाँ पे ही आप मॉडल भी देख सकते हैं। तो ये मैंने ओपन किया हुआ है। इसमें मसला ये था कि ये ऑन नहीं हो रहा था। तो इसमें ये सीपीयू भी इसका ख़राब है। जब हम चार्जिंग पे लगाते थे तो ये गर्म हो जाता था, और दूसरे नंबर पे इसका जो ईएमएमसी है वो भी डैमेज हो गया हुआ है। उसकी सीआईडी डैमेज आ रही है, और यहाँ पे सीपीयू इसका गर्म हो रहा था। तो दोस्तों, ये मैंने दोनों उतार लिए हैं। अब इसको हमने सीपीयू भी चेंज करना है और ईएमएमसी भी चेंज करनी है, तो तब जाके ये हमारा फ़ोन ऑन होगा। तो अब हमने क्योंकि यूएफआई बॉक्स के साथ हमने इसको रीप्रोग्राम भी करना है, तो दोस्तों वो मैंने ऑलरेडी करके रख लिया हुआ है। ईएमएमसी को रीप्रोग्राम कर लिया हुआ है। तो सिर्फ इसके ऊपर अब मैंने फ़िक्स करनी है और आपको बंद करके चला के दिखाना है। तो ये दोस्तों वीडियो उन दोस्तों के लिए जिनके पास यूएफआई बॉक्स या इजी जे टैग या बी बॉक्स, यानी कि ईएमएमसी के ऊपर जो टूल के ऊपर काम करते हैं, ये वीडियो उन दोस्तों के लिए है। तो दोस्तों, शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल एएच मोबाइल एंड रेफ्रिजरेशन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब करके साथ बेल आइकन का दबा लें, ताकि हमारी जो नई वीडियो अपलोड हो वो आपको नोटिफिकेशन के ज़रिए मिल जाए। और अगर दोस्तों ये वीडियो आप फेसबुक से देख रहे हैं तो फेसबुक का पेज भी लाइक करके फॉलो कर लें, ताकि वहाँ पे भी आपको सपोर्ट मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों, अब मैं इसके ऊपर ये जो इसका सीपीयू है और जो इसकी ईएमएमसी है ये दोनों लगा लेता हूँ, और उसके बाद चेक करवाता हूँ। क्योंकि मेरे पास अभी स्टैंड नहीं है तो मैं इसको पकड़ के आपको लगा के दिखा नहीं सकता। तो मैं डायरेक्ट ही इसके ऊपर लगा देता हूँ और फिर आपको चला के दिखा दूँगा कि इसमें ये चल भी गया है या नहीं। तो अभी दोस्तों मैं वीडियो को पॉज कर लेता हूँ। अभी दोस्तों मैंने इसके ऊपर ईएमएमसी और इसका सीपीयू जो है वो लगा लिया है। अब सिर्फ फ़िटिंग करने वाली है, तो मैं इसकी फ़िटिंग भी करके यहाँ पे कैमरे जो सारा टच वगैरह और एलसीडी का जो है वो सारा लगा के फिर इसको ऑन करता हूँ और आपको चेक करवाता हूँ। अभी दोस्तों यहाँ पे मैंने कैमरे इसके लगा लिए हैं, और इसका जो एलसीडी का जैक है वो भी लगा लिया है, और टच का भी लगा लिया। अब इसको हम सिंपल बंद कर देते हैं। तो अब दोस्तों मैंने मोबाइल को ऑन करके देख लिया हुआ है, इसलिए मैंने सारा बंद कर दिया है। नहीं तो पहले आपको मैंने चेक करवा देना था। तो अभी मैं मोबाइल को ऑन भी कर लेता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं ऑन हो गया है। तो ये जब तक ऑन होता है तब तक हम इसके पेच लगा लेते हैं, क्योंकि आपको पता है कि मोबाइल को जब सॉफ्टवेयर करते हैं तो टाइम लग जाता है। तो ये दोस्तों पेज हमने इसके सारे लगा दिए हैं। अब चेक करते हैं कि ये वेलकम मेन्यू पे आ गया है या नहीं आया। तो ये आप देख सकते हैं हाय के मेन्यू पे आ गया है। ये इसकी लैंग्वेज कोई और लगी हुई है।
तो यहाँ पे हम इसकी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेते हैं इंग्लिश। हाय देयर का मेन्यू जो आता है वो आ चुका है। अब इसको FRP चेक कर, बल्कि FRP नहीं होगा क्योंकि हमने इसको फुल फ्लैश करके रख दिया है। फुल फ्लैशिंग में तो FRP आप देख सकते हैं स्किप का ऑप्शन भी आ रहा है। तो अभी दोस्तों इस मोबाइल की बैटरी भी लो है और ये मोबाइल तक तो मैंने सारा ऑन करके आपको दिखा दिया है। सेटिंग में आपको जाके मॉडल भी दिखा देता हूँ। इसकी बैटरी 4% रह गई है। तो ये आप मॉडल देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों i5i 2019 मॉडल है, 8.1 पे इंस्टॉल हुआ है। तो अब एक चीज़ और इसमें रह गई है कि सिम हमने नहीं डाल के चेक की, तो मैं सिम भी इसमें लगा लेता हूँ और फिर ऑन करके देखते हैं कि इसके सिग्नल भी आ रहे हैं या नहीं आ रहे। तो अभी दोस्तों ये मैंने इसमें दोनों सिमें भी लगा ली हैं। इसको अब ऑन करके चेक कर लेते हैं। तो ऑन करने से पहले मैं इसको एक दफ़ा चार्जिंग भी लगा लेता हूँ क्योंकि इस मोबाइल की बैटरी लो है तो शायद ये ऑन भी ना हो, क्योंकि क्यू मोबाइल ज़्यादा लो बैटरी पे ऑन भी नहीं होते। और ये भी पता लग जाएगा कि ये चार्जिंग करता है या नहीं। तो इसका जैक मुझे थोड़ा सा लूज़ लग रहा है लेकिन करता है। तो इसके ऊपर ये जो वार्निंग आ रही है ये है बैटरी लो की, क्योंकि वो कह रहे हैं कि आपके मोबाइल की बैटरी 5% से कम है और ये सिम अगर चल गई है तो तभी इसका पिन कोड मांगा जा रहा है। और ऊपर आप सिग्नल भी देख सकते हैं, सिम 1 के सिग्नल आ गए हैं और सिम 2 के भी आप देख सकते हैं आ गए हैं। तो इसका मतलब है कि हम इसमें बिल्कुल कामयाब हो गए हैं। अब सिम 1 चेक करते हैं कौन सी है, टेलीनॉर की है और सिम 2 जोंग की है। तो दोनों सिमों के जो हेल्पलाइन है वो डायल करके देख लेते हैं। तो ये दोस्तों आप देख सकते हैं टेलीनॉर की सिम के ऊपर कॉल हो रही है, यानी कि ये हमारी सिम बिल्कुल ओके है। दूसरी जोंग की भी सिग्नल आ रहे हैं लेकिन यहाँ से थोड़ा सा ये टच नहीं काम कर रहा है, तो इस वजह से वो भी ठीक ही होगी। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आज की हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, ताकि वो भी इससे फ़ायदा उठा सकें। और दोस्तों इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और फेसबुक का पेज भी लाइक करके फॉलो कर लें। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए से ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए AH मोबाइल एंड रेफ्रिजरेशन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।